नमस्कार जय जगन्नाथ वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग्स। ये आम चलू आम सेकेंड डेस्टिनेशन को जोटा कि वाटरफॉल। वाटरफॉल जावा पूर्व भाईना आमको कहले टिके लेंबू पानी पीकी हाइड्रेटेड हो जाओ। आंटी तो पी सारे एवं ये हिरोइन आमर पीदेले मुझे रोल कर निश्चय सैज कर ये आम 10 टंका देके समस्ते एंट्री करके पशिगलु आम वाटरफॉल देखापी। मुझे गोटे बाड़ी धरिकी ट्रेकिंग करके आसिली, बहुत उच्चा थिला। ये आम वाटरफॉल धीबर आलुदम दहीबर हजल पिलार गीत इग्नोर करके अपन वाटरफॉल ऊपर कंसंट्रेट कर दियंतु। सिविक सेंस तो यहाँ जीरो रे चलता, फिटनेस रे माइनस रे चलती। एति बाट चढ़ी धई सई हालिया पूरा ओहो पुणी आहरी एते भी चढ़ियार अच्छी। पहाड़ चढ़ी पूरा थकी जाइलु जे आम समस्त लंच करके आसलु। मुझे देसी चिकेन खाई और समस्त वेज खाई। लंच करके आसु आसु आम देखी एमु पक्षी को या देखी मत मनोज नॉनवेज वर्ल्ड रे एमु मांस कथा मन पड़गला। एतिकी जगह बुलू बुलू तो संध्या हो जाता से आम घर को फेर बाहर। आलो आलो सी एडे बड़ लोकटा कौन बस भांगी ओला मिनी हाथी दीटा डोली खेलुं गला दोली आज गला। आज आम एतिकी मजा करूँ। नेक्स्ट आम कौटी बुलिया जीव से नेक्स्ट ब्लॉग रे जना पड़ो। थैंक यू फॉर वाचिंग, बाय बाय।